हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल रायबरेली रेलवे में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं बुदनी घाट सेक्शन को। बुदनी घाट सेक्शन भोपाल और इटारसी के मध्य आता है। दोस्तों, यह यात्रा मेरी 10 फरवरी 2021 को की हुई है और मेरी ट्रेन है 05101 छपरा मुंबई जनसाधारण एक्सप्रेस। अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यह वीडियो देखने के बाद आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। धन्यवाद। अब आगे एंजॉय कीजिए वीडियो को। रोड बन गया क्या? क्या बन गया? रोड बन गया रोड। और क्या हो देखो। गुफा आने में है वो। इधर उसका नाम चलता है वो आपका भैया है सिजात पांचू। हाँ हाँ, इटार से फिल्टर तक बता दो किसी के नाम धंधे वाले पुलिस वाले सब उसके लड़के चलते हैं।
कर्नाटक